जब पराई औरत को चाहने लगे पति तो क्या करना चाहिए एक्सपर्ट ने बताया पत्नी कैसे हैंडल करें, अपना एक तरफा रिश्ता शादी के बाद पति का किसी दूसरी महिला से प्यार करना कोई भी पत्नी बर्दाश्त नहीं कर सकती है लेकिन पति के साथ रहना है या रिश्ते को यही खत्म करना है कोई भी फैसला करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए ऐसे में इस समस्या को हैंडल करने में रिलेशनशिप एक्सपर्ट के बताए तरीके आपकी मदद कर सकते हैं किसी भी शादीशुदा महिला के लिए यह स्वीकार कर पाना बिल्कुल भी आसान नहीं होता है कि उसका पति किसी दूसरी महिला को प्यार करता है यह एक चीज उसे अंदर तक तोड़ कर रख देती है लेकिन अपना सब कुछ छोड़कर किसी आदमी के साथ मिलकर घर बसाने के बाद इस तरह का धोखा मिले तो यह समझ पाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि आगे क्या करें। इसमें कोई शक नहीं कि आज के समय में एक्सट्रामेरिटल अफेयर के मामले बहुत अधिक हो गए हैं। ऐसे में खुद को इस समस्या से कैसे निकाले यह पता होना बहुत जरूरी है वरना सिचुएशन बहुत खराब हो सकती है इसलिए हमने एक्सपर्ट से बात की और जाना कि ऐसे रिश्तों को बेहतर तरीके से कैसे हैंडल करना चाहिए प्रिडिक्शन फॉर सक्सेस के संस्थापक और रिलेशनशिप कोच विशाल भारद्वाज बताते हैं कि पति पत्नी का रिश्ता प्रेम और साथ का होता है ऐसे में ये पता लगना कि आपके पति किसी और से प्यार करते हैं ये कितना दर्दनाक हो सकता है शायद मैं अंदाज भी नहीं लगा सकता ये आपके लिए एक मुश्किल स्थिति है लेकिन जितनी मुश्किल ये स्थिति है उतना ही जरूरी है इसको समझदारी से संभलना भी है मुझे उम्मीद है कि यहाँ बताए गए मेरे टिप्स आपके लिए मददगार साबित होंगे एक्सपर्ट सलाह देते हैं कि इस समस्या से जूझ रही किसी भी महिला को सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वह अपनी भावनाओं को दबाकर न रखे इसे नजरअंदाज करने की जगह है उस दर्द को स्वीकार करें। इसके कारण उदासी गुस्सा या ठगा हुआ जो भी आप महसूस कर रही है उसे जस्टिफाई ना करें अगर जरूरत पड़े तो थोड़ा समय सबसे अलग रहकर इन सारे इमोशंस को प्रोसेस करने का मौका दें। अगर आप 100 परसेंट श्योर है की आपके पति आपसे नहीं किसी और से प्यार करते हैं तो उससे इस बारे में खुलकर बात करें उन्हें अपनी फीलिंग्स को शांति से शेयर करने का मौका दें और आप भी अपनी फीलिंग्स शेयर करें हो सकता है जो हुआ उसके बाद आप शांति से अपने पति के साथ बात करना न चाहे लेकिन इस स्थिति को संभालने का सही तरीका बिना किसी झूठ की गई बातचीत है इससे आप दोनों आसानी से और बेहतर तरीके से अपना फ्यूचर डिसाइड कर सकेंगे गुस्सा कड़वाहट आपके कमजोर हो चुकी शादी को तोड़ भी सकता है दो लोगों की शादी में परिवार का बहुत बड़ा रोल होता है रिश्ते में आने वाली हर समस्या को उनकी मदद से आसानी से सुलझाया जा सकता है ऐसे में पति के साथ बातचीत के बाद इस मेटर को परिवार के सदस्यों के सामने रखें। इससे आपको इस स्थिति को प्रोसेस करने के लिए सबकी मदद मिलेगी और इमोशनल सिचुएशन में भी वो लोग आपको संभल पाएंगे अगर आपको लगता है कि परिवार के लोग सिचुएशन को सही तरीके से हैंडल नहीं कर पाएंगे तो प्रोफेशन की हेल्प ले अक्सर ऐसा होता है कि जब आप दुख और गुस्से की स्थिति में होते हैं तो कभी कभी सही रास्ता समझ नहीं आता है ऐसे में एक रिलेशनशिप एक्सपर्ट वो इंसान जो आपके मैटर में इमोशनली इन्वॉल्व नहीं है वो आपको एक बेहतर सलाह दे सकता है साथ ही आपको उसके साथ खुद को एक्सप्रेस करने का एक सेफ स्पेस भी मिलता है। शादी के बाद कई बार महिलाएं कई तरह के प्रेशर के कारण अफेयर के बाद भी पति को अपना लेती है उसके साथ अपने रिश्ते को दूसरा मौका दे देती है लेकिन यह दूसरा मौका कब तीसरे और चौथे में बदल जाए इसका कुछ कहा नहीं जा सकता है इसलिए हमेशा अपने फैसले पर अच्छी तरह से विचार करें यदि आपने अलग होने का फैसला भी किया है तो भी उसे दोबारा सोचें इस बात का ध्यान रखें ये आप दोनों पर निर्भर करेगा कि आप फाइनली क्या फैसला लेंगे पर क्लैरिटी होनी जरूरी है कि उन्हें और आपको क्या चाहिए वो डिस्कशन करें डिसीजन ले और जिंदगी में आगे बढ़ने की जरूरत हो तो आगे बढ़े अगर एक रिश्ते में प्यार एक तरफ हो तो वैसे भी वो बोझ ही बन जाता है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक लाइक से ही हमें प्रेरणा मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं धन्यवाद